मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको दिखाऊंगा चाइना सेट का मेमोरी ट्रे चेंज करना। ये एक तो पिन इसका टूटा हुआ है, देख सकते हैं कि एक तो पिन टूटा हुआ है। इसको पूरा ट्रे चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक टॉप चेंज करके हम इसको रिपेयर करके देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप कोई भी पुराने सेट का एक तो ट्रे निकाल लीजिए। इसी एक तो सेट में से आप पुराना सेट में से निकाल लीजिए। अब इसमें भी एक तो जो टूटा हुआ हिस्सा है उसको हम निकाल लेंगे। हमारा ट्रे निकल चुका है, जो टूटा हुआ हिस्सा निकल चुका है। अब हम लोग इसमें हमने जो दूसरे सेट में से निकाला था उसको हम लोग यहाँ पे लगा देंगे। चलिए इसको हम लोग बिठा देते हैं। इसको थोड़ा बिठा लेंगे अच्छे से। पेमेंट के लिए क्या बोला है? आप मालिक नहीं है वैसे? वो नहीं आएंगे, हटाओ। अभी तो हम इसको बोल दे रहे पूरा एकदम हाँ। जोर तोड़ से कि हम तुम्हारा मतलब एकदम ये रहा वो रहा। काफी दिमाग काम नहीं कर रहा, इसको बैठने की शांति है।
जा बड़का। पता है आधार कार्ड एक कॉपी निकाल के उसका प्लस फिर उसको कस्टमर को चाहिए 3 कॉपी, एक कॉपी दे के आधार कार्ड भी दे दिया, जेल से दे दिया, बोला बाबू हम लोग को 3 कॉपी देखिए मेमोरी कार्ड काम कर रहा है। ब्लैंक दो को निकाल रहा है। हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना ना भूलें। हमको लगा ना कि शायद ऑटोमेटिक होगा इसका।